When we talk about biological data, that can be roughly defined at three levels, which are DNA, RNA and protein structures. अब DNA, RNA और protein structures तीनों की तीनों data sets जो हैं, that can be sequence based, कि sequence की base पे आप information बता सकते हैं कि क्या information है. Just the difference in protein structure is that although वहाँ पर भी sequence की information होती है, but another distinction is that sequence information can be better understandable or can be better understood by using 3D modeling. अब कहने को ये 3D modeling straight forward चीज़ है, लेकिन जैसे ही हम 3D model की बात करते हैं, तो it becomes very very tough to generate 3D model of a given sequence. अब इस 3D model sequence की generation में programming languages कैसे help करती हैं, that would be taken in this module. तो अब हमारे पास है क्या कि अब हम ये देखना चाहते हैं कि protein structures को understand करने में programming languages कैसे हमारी help कर रहे हैं. और कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इस पर्टिकुलर मॉड्यूल में हम बायो जावा पे फोकस करेंगे. व्हाट आर नाउ एल्गोरिदम्स फॉर दिस बायो जावा मॉड्यूल फॉर प्रोटीन्स? नंबर वन इज दिस फैट कैट एल्गोरिदम, विच इज बेसिकली एन एल्गोरिदम फॉर फ्लेक्सिबल एंड रिजिड बॉडी अलाइनमेंट. इससे मुराद क्या है कि अगर हमारे पास डिफरेंट प्रोटीन सिक्वेंसेज हैं, हाउ वी विल अलाइन देम टूगेदर, कि उनको कैसे अलाइन किया जाए, उसके लिए फैट कैट का एल्गोरिदम है. सिमिलरली वी हैव टू अदर एल्गोरिदम्स which are standard combinatorial extension algorithm and then we have combinatorial algorithm itself. ये basically कौन से algorithm हैं which basically take help from combinatorial chemistry also, कि कौन से मुख्तलिफ domains को combine करके protein structures की information को show करवाया जा सके. अब यहाँ पर मैं एक example देना चाहूँगा कि when we want to compare or align two protein sequences, अब कैसे उन protein sequences को हम compare करना चाहते हैं, आइए इसके लिए एक program देखते हैं. Again, I would like to add that this is again not a complete program, यानी कि ये ready-made program नहीं है. अगर आप इसे as it is copy करेंगे, तो for that purpose, अगर आप उसे run करना चाहते हैं, तो you should have some import statements at the start of this program. Anyhow, start यहाँ से करते हैं कि सबसे पहले हमने ये string name 1 ले रहे हैं. ये string name basically protein sequence 1 है हमारा. उसका name हमने रखा है name 1, और हम उसे read कर रहे हैं इस format में. ये basically एक मशहूर protein sequence का नाम है, which can be easily downloaded from internet. Then string name 2, और उसका ये वाला हमने protein sequence लिया है. Again, this can be easily downloaded from internet. अच्छा, अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, atom cache, cache in object है, और new atom cache. ये basically cache हम इसलिए बना रहे हैं for temporary storage on our virtual memory space. Virtual memory से मुराद ये है कि Java के अंदर हम इसे save कर सकें, अपने पास temporarily allow कर सकें कि हमारे पास ये पड़ा हो. Then we take two structures, structure 1, which is basically for string name 1, यानी कि पहली protein sequence के लिए हम structure 1 define कर रहे हैं, और इसके हम अभी null रख रहे हैं कि उसमें कोई value मौजूद नहीं है. Then we have structure 2, और उसमें भी हम null assign कर रहे हैं, so that ये memory ले ले अपनी, लेकिन उसके अंदर information कोई ना पड़ी हो. अब हम क्या करते हैं, structure alignment का class है, जिसका एक object बनाते हैं algorithm के नाम से, और उसमें हम call करते हैं fat cat rigid के नाम से जो library है, उस algorithm को. अब हमारे पास होता क्या है, स्ट्रक्चर 1 को हम कॉपी करते हैं कैश डॉट गेट स्ट्रक्चर और नेम 1 से, यानी कि जो नेम 1 था हमारा, जिसमें हमने अपना प्रोटीन सीक्वेंस पहला रखा था, उसको हम अपने कैश में ले आए. सिमिलरली स्ट्रक्चर 2 में हम अपनी नेम 2 को ले आए, जो हमारी प्रोटीन सीक्वेंस 2 थी. अब ये दोनों सीक्वेंसेस हमारे पास स्ट्रक्चर 1 और स्ट्रक्चर 2 में आ गए हैं, और हमारी कैश में आ गए हैं, कि जो कैश का हमारे पास इंटरफेस था. अब हमारा अगला टास्क ये है कि इनको हम कैसे कंपेयर करें. उस कंपैरिजन के लिए हमें पहली चीज़ ये करनी पड़ी कि हमने एक लिस्ट बनाई है, जो बेसिकली ये एटम टाइप की लिस्ट है या एरे है, जिसके अंदर हम अपना पहला स्ट्रक्चर लेके आ रहे हैं, जो कैश एरे के नाम से है, स्ट्रक्चर 1. अब ये बेसिकली क्या कर रहा है कि ये उसके इनर स्ट्रक्चर को लेकर आ रहा है. अगर हम डायरेक्ट उसको स्ट्रक्चर 1 के फॉर्मेट में रखते हैं, तो माइट बी इट वुड बी डिफिकल्ट टू हैव द इनर स्ट्रक्चर, या 3D मॉडल उसका बनाना मुश्किल होता. देन दिस CA2 हैव द इंफॉर्मेशन ऑफ द अदर स्ट्रक्चर, विच इज स्ट्रक्चर 2. अब हमारे पास फैट कैट पैरामीटर्स के नाम से ये पैरामीटर्स का है हमारे पास इन्फॉर्मेशन. अब इसमें हम क्या करेंगे, बेसिकली इसको यूज़ करते हुए हम एक चेन डिफाइन करेंगे AFP चेन के नाम से, जो ऑब्जेक्ट है हमारा ये वाला. इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारे पास CA1 बेसिकली जो प्रोटीन स्ट्रक्चर 1 है, जो इस वक्त कैश में हमारे पास पड़ा है, और फिर CA2, इन दोनों को करेंगे, और इनके पैरामीटर्स होंगे जो हमने यहाँ पर डिफाइन किए हैं इस वाले फॉर्म में. यानी कि इस पर्टिकुलर केस में हम फैट कैट एल्गोरिथम के थ्रू इन दोनों को अलाइन करना चाहते हैं. So this is basically the main function in this program, जिसके अंदर हमारे पास ये alignment है, और फिर ये दो हमारे पास protein structures हैं,
और ये उनके पैरामीटर्स हैं जो बेसिकली एल्गोरिदम बता रहे हैं कि हमारे पास प्रोटीन स्ट्रक्चर वन, प्रोटीन स्ट्रक्चर टू, इसको अलाइन करो और कैसे करो, फैट कैट एल्गोरिदम के थ्रू. और फाइनली वी हैव दिस इंफॉर्मेशन विच इज़ बेसिकली AFP चेन डॉट सेट नेम वन नेम वन और AFP चेन सेट नेम टू. ये हमारे पास वो इन्फॉर्मेशन है जो डिस्प्ले के लिए यूज़ होगी इन दिस मेथड. ये बेसिकली हमारे पास डिस्प्ले करेगा इन्फॉर्मेशन को बेस्ड ऑन दिस AFP चेन जो हमारा ऑब्जेक्ट है और उसमें पड़ा क्या हुआ है, स्ट्रक्चर वन और स्ट्रक्चर टू. अच्छा, अब जब ये पूरा प्रोग्राम रन होगा तो एंड रिजल्ट हमारे पास क्या आएगा, आइए देखते हैं. वो हमारे पास कुछ इस तरह की स्क्रीन बनेगी जिसके अंदर हमारे पास दो स्ट्रक्चर दिखाए गए हैं कि जो बेसिकली हमें शो कर रहे हैं कि जो हमने रीड किए थे स्ट्रक्चर्स जब वो अलाइन हो जाएंगे तो हमारे पास फाइनल आउटपुट किस फॉर्मेट में आएगी, कि क्या वो एक दूसरे पे ओवरलैप करेंगे या उनमें डिफरेंस आएगा या क्या फाइनल आउटपुट होगी.